गुड आफ्टरनून माय डियर स्टूडेंट्स, टॉपिक ऑफ टुडे इज नंबर सिस्टम. नंबर सिस्टम इज़ द बेसिक एंड एलिमेंट्री टॉपिक इन द स्टडी ऑफ कंप्यूटर साइंस. दिस इज द डेफिनेशन. अ नंबर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ अ सेट ऑफ सिंबल्स एंड रूल्स फॉर रिप्रेजेंटिंग एनी नंबर. देर आर टू टाइप्स ऑफ नंबर सिस्टम. फर्स्ट इज योर नॉन पोजिशनल सिस्टम्स एंड द सेकेंड इज योर पोजिशनल सिस्टम. Non-positional number system. In this system does not associate any weight to the digit depending on its position in the given sequence. For example, Roman number system. This system has symbols such as Roman numbers like 1st, 2nd, 3rd and 4th. There is no symbol for 0. Thus, this system is quite insufficient. In such system, arithmetic calculation are not so easy. For example, suppose we want to multiply this 10 by 0. We didn't get any answer. So, this concept is used in early days when human being used to count on fingers like stones, sticks, etc. Position number system. Position number system is also called decimal number system, which has base 10. Number system uses 10 symbol. In position number system, or we can say decimal number system, we have 9 digit, 0 starting from 0 to 9, that means we have 10 digit, right? Decimal number system is again categorized in two categories, integer numbers and real numbers. Integer numbers are whole numbers and the real numbers are fractions. Now there are four types of number system: decimal number, binary, octal and hexadecimal. Number system and its description. This is the decimal number system. Decimal number system, which has a base 10 and digit we are using is 0 to 9. That means इसका जो base है वो 10 होगा और digit हम जो use करेंगे वो अगर हम 0 से start करेंगे 9 तक तो हमारे कितने digit हो गए वो 10 digit हो जाएंगे. And in octal number system, as you can say, octal means 8. तो इसका जो बेस है वो 8 होगा और जो डिजिट इसके अंदर आएंगे दे आर फ्रॉम 0 to 7. नेक्स्ट हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम. हेक्साडेसिमल नंबर में बेस इज 16 एंड डिजिट वी यूज 0 to 9 एंड लेटर वी यूज 8 to F. बिकॉज इन दिस बाइनरी सिस्टम वी यूज डिजिट 0 से 9 हम डिजिट यूज करेंगे और फॉर 10 वी राइट ए एंड फॉर 11 वी राइट बी. जस्ट लाइक फॉर 11 For 12 we write C, just like for F we write 15. ठीक है. बाइनरी नंबर सिस्टम. बाइनरी नंबर सिस्टम हैज़ बेस 2 बिकॉज बाइनरी मीन्स 2. उसका जो बेस है वो क्या होगा 2 रहेगा और डिजिट कौन कौन से हम यूज़ कर रहे हैं. डिजिट यू आर यूजिंग 0 and 1. सपोज इफ आई राइट हेयर लाइक 7 एज अ बेस 10. If I write here like this, what does it mean? It means this 7 is belong to decimal number system because I have written base 10. If I write here 7, base is 8. What does it mean? It means because 7 is considered under 0 to 7, octal number. So, iska jo base hai, wo ye batayega ki this base, this number is belong to which number system. Now binary number system. Characteristics of binary number system are as follows. Use two digits, 0 and 1, also called base 2 number system. Each position in a binary number represent a 0 power of the base 2. That means iski jo power hogi 2 raised to the power 0. That means it represent the base of the position of that particular binary number. Last position in a binary number represent a x power of the base 2. Where for example, suppose you have 5 binary digits. So, the last ka digit hoga, if we start from 0 to 4. So, jo 2 raised to the power x mein kya aayega aapka? We write here 2 raised to the power 4. Where x represent the last position minus 1. That means, because hum se 0 se start kar rahe hain, to hum ek number digit ko kam leke chalenge. Right? To 0 se 4 mein yani 2 raised to the power 4. Let us explain it with example. Let's convert binary number 1010. Let's convert this binary number to decimal number. Right? Here it is written 10101. 1010 means first of all you have to write the weightage. Suppose you write 10 1 0 1.
राइट स्टार्टिंग फ्रॉम 2 to the power, इसका बेस क्या है 2, यानी ये बाइनरी डिजिट है और हमें इसे किस में कन्वर्ट करना है, वी हैव टू कन्वर्ट इट इन डेसिमल फॉर्म। ठीक है, तो अब हम इसका बेस देखेंगे, बेस इज 2, तो यानी 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power 3, अगेन 2 to the power 4, राइट जितने डिजिट्स हैं उनके ऊपर उनकी पोजीशन आ गई। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई 1 मल्टीप्लाई बाय इस पोजीशन, यानी 2 to the power 4 राइट इन ब्रैकेट्स प्लस 0 डिजिट एंड इट पोजीशन, 0 मल्टीप्लाई बाय 2 to the power 3 जस्ट लाइक प्लस 1 मल्टीप्लाई बाय 2 to the power 2 प्लस 0 मल्टीप्लाई बाय 2 to the power 1 जस्ट लाइक दिस प्लस 2 प्लस 1 डिजिट इज 1 मल्टीप्लाई बाय 2 to the power 0। देन आफ्टर सॉल्विंग इट स्टेप 2 में देखिए 2 to the power 4 मीन्स 16, 16 मल्टीप्लाई बाय 1 यानी 16, 2 to the power 3 मीन्स 8, समथिंग इज मल्टीप्लाई बाय 0 वी गॉट 0, 2 to the power 2 मीन्स 4, अगेन 0 है यहाँ पर तो आपका 0, 2 to the power 0 क्या होता है, एनीथिंग जिसकी भी पावर 2 की पावर 0 यानी कि 1, किसी भी नंबर की पावर 0 होगी वो क्या होता है 1 होता है, तो दैट मीन्स इधर क्या आ गया 1। नाउ एडेड 16 plus 4 20 20 plus 1 21, तो दिस इज द बाइनरी नंबर एंड दिस इज इन आप ये जो आपका है ये बाइनरी नंबर है और ये हमने क्या किया उसको डेसिमल नंबर में कन्वर्ट कर दिया है। आई होप इट्स क्लियर। नाउ ऑक्टल नंबर सिस्टम, द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑक्टल नंबर सिस्टम आर एज फॉलोस, वी यूजेस 8 डिजिट लाइक 0 to 7, वी आर हेयर यूजिंग आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि इसमें 8 नंबर होते हैं तो 0 से हमने 7 तक लिया, ऑल्सो कॉल्ड बेस 8 नंबर। ईच पोजिशन इन एन ऑक्टल नंबर रिप्रेजेंट 0, सेम जस्ट लाइक हमने उसमें बाइनरी में किया था 8 to the power 0 थी, इसमें 8 की पावर 0 होगी बिकॉज वी टॉकिंग अबाउट ऑक्टल नंबर। लास्ट पोजिशन जो होगी वो एक -1 होगी, यानी एग्जाम्पल के 8 to the power x मीन्स एन -1 यू कैन से कि एक डिजिट आपका कम हो जाएगा इसमें भी, सेम जैसे ही जैसे अभी हमने किया था जस्ट लाइक दैट वी वॉन्ट टू कन्वर्ट ऑक्टल नंबर टू डेसिमल नंबर, तो दिस इज द ऑक्टल नंबर, सी 1 2 5 7 0, ऑक्टल नंबर में जो डिजिट होते हैं वो कहाँ से कहाँ तक होते हैं 0 to 7 के बीच में, तो देखिए इसमें 9 नहीं है, दैट मीन्स 0 to 7, 8 भी नहीं है, तो ये हमारे ऑक्टल नंबर्स हैं। ठीक है, अब और इसका बेस भी देखिए 8 है, दैट मीन्स इट शोज कि ये किस में है ऑक्टल में है, और आपको किस में कन्वर्ट करना है, यू हैव टू कन्वर्ट इट इन डेसिमल, अगेन वैसे ही वेटेज लिखते जाएंगे और वो डिजिट लिखते जाएंगे, स्टार्टिंग फ्रॉम दिस 1 to 5 7 0, ओके राइट लगाऊं दिस 0 मल्टीप्लाई बाय 8 की पावर 0 अगेन प्लस 7 मल्टीप्लाई बाय 8 to the power 1 प्लस अगेन डिजिट इज 5 8 to the power 2 प्लस 2 8 to the power 3 1 मल्टीप्लाई बाय 8 to the power 4 जस्ट लाइक दैट, अगेन इसको आपने ब्रैकेट ओपन करके अपने सॉल्व किए, सॉल्व करने के बाद हमारा आया 5 4 9 6, दैट मीन्स ये हमारा ऑक्टल था और हमने इसे किस में कन्वर्ट कर दिया है डेसिमल नंबर सिस्टम में। हेक्साडेसिमल में भी वही सेम चीज़ है, इसमें वी यूज 10 डिजिट एंड 6 लेटर्स 0 to 9 digits and the letters we are using A to F. Letter represent number starting from as I already told you A is equal to 10 kehlaega, B 11, C 12, D 13, E 14 and F 16, also called base 16 number. Iska jo base hai wo kya hai? That is 16. Each position in a hexadecimal number represent a zero power in the base 16 and again wahi same cheez hai isme bhi. Now conversion, C 19 F D C E. 19 F D E हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, तो बेस क्या है इसका 16, कन्वर्ट ओके हेक्साडेसिमल नंबर टू डेसिमल नंबर सिस्टम, अगेन दिस राइट डाउन द पोजीशन एंड ईच डिजिट, फर्स्ट 1 मल्टीप्लाई बाय द यू कैन राइट हियर 16 to the power 4, 16 की पावर 0, 1 2 3 एंड 4, तो यू कैन राइट लाइक दिस 1 मल्टीप्लाई बाय 16 की पावर 4 then next digit is 9 multiply by 16 power 3, F multiply by 16 raised to the power 2, then D multiply by 16 raised to the power 1, then again E multiply by 16 raised to the power 0,
राइट। अब उसके बाद जो हमने इनकी वैल्यूज़ डालनी है, वैल्यूज़ पहले नहीं डालनी है, अगर हम पहले डाल देंगे तो ये दो डिजिट कन्वर्ट हो जाएंगे। वैल्यूज़ आफ्टर राइटिंग दिस हम अब इसकी वैल्यूज़ डालेंगे लाइक दिस। ये हमारा 1 है, ये 9 है, और F की वैल्यू क्या होती है 15, D क्या है 13, E क्या है 14। नाउ सॉल्व इट, आफ्टर सॉल्विंग एंड एडिंग यू गेट दिस आंसर 106462। आई होप इट्स क्लियर टू यू। अब मैं आपको इसके अकॉर्डिंगली एक एक्सरसाइज सेंड कर दूंगी, नाउ डू द एक्सरसाइज। थैंक यू।